तो दोस्तों एजीएसी रिपेयर सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है। आपको बता रहा हूँ कि डाइकिन का इन्वर्टर का जो जो रिपोर्ट आता है आपके लिए दिखा रहा हूँ। आपको क्या कैसे होता है, कैसे फॉल्व होता है, क्या प्रॉब्लम होता है, आपको दिखा रहा हूँ। एक जीरो जीरो मतलब नॉर्मल दिखाएगा आपको। यू एस इंडोर यूनिट कंडेंसर फॉल्ट। जब जब यूएस दिखाता है तो इंडोर के यूनिट का कंडेंसर फॉल्ट होता है और यू ओ रिफ्रिजरेशन सिस्टम ऑपरेट होता है। तो यू ये दिखाता है और वी टू कब दिखाता है? जब ड्रिप उल्टा ऑफ एक कॉम्बिनेशन फैंस होता है। इसका मतलब होता है कि जब आपको बार बार ट्रिप होता है तो यू टू दिखाता है, तो बार बार ट्रिप होने का कारण होता है। यू फोर फिक्स ऑप्टिमाइजेशन इनटू द करंट इंडोर एंड आउटडोर कनेक्शन। ये इसका मतलब होता है यू फोर कब दिखता है? जब आपको इंडोर और आउटडोर की सप्लाई नहीं देता है तो यू फोर आपको दिखाता है डिस्प्ले पे। इसका क्या हो, यही रीजन होता है कि उसका वायरिंग जो होता है इंडोर से आउटडोर के लिए जो सप्लाई जाता है उसका फॉल्ट होता है।